क्या तुम जानते हो हम इस तरह से अपनी आंखें क्यों झपकाते हैं? यारो हमें अपनी आंखें झपकाने में 1 सेकंड का सिर्फ 10वां हिस्सा लगता है, लेकिन यारो तुम अल्लाह की कुदरत देखो कि हमारी बॉडी को इस तरह से डिजाइन किया गया है कि छोटी से छोटी चीज भी हमारी बॉडी के लिए बहुत जरूरी होती है, जैसे कि आंखें झपकाना। दरअसल आंखें झपकाते हुए हमारी आईलिड से एक ऑयल या लोशन की तरह लिक्विड हमारी आंखों के अंदर फैल जाता है और ये लिक्विड हमारी आंखों से मिट्टी और डस्ट पार्टिकल्स को साफ कर देता है और झपकाने से आंखें हमारी तेज रोशनी से भी महफूज रहती हैं। और यारो जब हम आंखें झपकाते हैं तो हमें अपनी आंखों के अंदर जरा भी अंधेरा फील नहीं होता। इसकी वजह क्या है? तो यारो हमारा दिमाग इतनी छोटी सी देर के अंधेरे को इग्नोर मार देता है और हमें महसूस ही नहीं होता कि हम झमाझम पलक झपका रहे हैं। तो यही है अल्लाह की कुदरत की निशानियां।